ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਖੇਡਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਲੇਅਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗਿਣਦਾ ਕੋਈ। ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਖੇਡਿਆ ਜੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਉਸ ਮੈਚ 'ਚ 14 ਤੋਂ 15 ਜੱਫੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਵੀ ਖੇਡਦਾ ਵਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਿੰਡ ਆਏ ਅਤੇ ਕੀ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸੀ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਵਾਲਦੈਨ ਦਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਹੋਇਆ? ਬਈ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਏਅਰਫੋਰਸ ਕੋਲੋਂ 36 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਜਿੱਤੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਆ, ਸਾਡੇ ਅਫਸਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਸ ਚੱਕਰ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਇਨਾਮ ਵੀ ਦਿੱਤਾ। ਬਈ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੋਈਆਂ ਵਾ ਅਤੇ ਕੰਮ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੀਤੇ, ਮਜ਼ਦੂਰੀ, ਫਿਰ ਸ਼ਟਰੰਗ 'ਤੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਕੇ ਨਾ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਕੀਤਾ ਜੀ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर है, आप देख रहे हैं राइट्स ऑफ पाकिस्तान, हर समात व बसीरत को मेरा सलाम। नाज़रीन, आज हमारे साथ एक ऐसी मोटिवेशनल स्टोरी है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी फोर्स, जो पाकिस्तान की शान समझी जाती है, पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान आर्मी की तरफ से नौजवान खेला है, पाकिस्तान एयरफोर्स को इसने बीट किया है, इसकी टीम ने पाकिस्तान एयरफोर्स को बीट किया। कहना था कि शुरू में कैरियर जब शुरू किया तो बहुत सी मुश्किलात आईं, मेहनत मजदूरी की, शटरिंग का काम किया, पाकिस्तानी आर्मी की टीम में सेलेक्ट हुए और इन्होंने वहाँ पे ये एजाज़ हासिल किया। इनसे जानते हैं, इनसे पूछते हैं कि इनकी ज़िंदगी के वो दिन किस तरह गुजरे और ये आज माशाल्लाह सक्सेस इन्हें कैसे हासिल हुई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भजन, क्या नाम है आपका? बिलावल कल्लू जट मेरा नाम है। अच्छा बिलावल साहब, कैसी तबीयत है? तबीयत से ठीक है? हाँ जी, सब ठीक ठाक करम। अच्छा बिलावल भाई, माशाल्लाह तुसी उन्हें पाकिस्तान आर्मी तरफों खेल रहे हो ते एयरफोर्स नू हरा के आए हो, तो की तासरा सी सरकार, किस तरह होया जनाब? भाई असी उहदे को एयरफोर्स कोलों 36 साल बाद जिते हाँ, तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई है, साडे अफसर भी बहुत खुश होए ने। तो इस चक्कर जो ना सानू 5 लाख रुपए का इनाम ही दिता, बाकी बहुत खुशी हुई। जो तुहाडी जर्नी शुरू हुई है, तुसी कबड्डी शुरू की है, तो की मुश्किलात फेस कीतियां ने, की काम करदे सी तुसी? भाई मुश्किलात तो बहुत होईयां वा, तो काम भी बहुत किते, मजदूरी, फिर शटरंग ते आए हैं, सारा सिस्टम बहुत जलील हो के ना सारा सिस्टम किया जी। तो असी इस टाइम रब का शुक्र है जी, आर्मी लैवल ते खेड रहे हैं जी, आर्मी नैशनल कलर है जी, तो बस। और अच्छा बिलावल भाई, किस तरह तुहानू ये शौक पैदा होया कबड्डी का? कोई फैमिली खेलता सी, कोई भाई खेलता सी, या किसी खिलाड़ी तुसी पसंद करते जिसे तो तुसी इंस्पायर होकर काम किया, किवें शौक सी? भाई मेरे वालद साहब भी खेलते रहे ने, अगो मेरा वड्डा भाई भी खेलता रहा, फिर भाई नू वेख के तो मैनू भी शौक आ गया, उहदी शौक की वजह तो मैं भी खेडन लग पिया जी। खेडदिआं खेडदिआं अगे निकलते गए, तो फिर मैं पहला मैच अपने इलाके खेडिया, मैनू तो प्लेयर ही कोई नहीं सी गिणदा कोई। ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਖੇਡਿਆ ਜੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਉਸ ਮੈਚ 'ਚ 14 ਤੋਂ 15 ਜੱਫੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਵੀ ਖੇਡਦਾ ਵਾ, ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਮੈਚ ਮੈਨੂੰ ਖਿਡਾਉਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਖੇਡਦਾ ਖੇਡਦਾ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਤੁਸੀਂ, ਕਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਜਾ ਕੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਉਸਤਾਦ ਕੌਣ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜ਼ਰਾ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਣਗੇ? ਬਈ ਮੈਂ ਸਿੱਖਿਆ ਬਹੁਤਾ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਸਾਜਿਦ ਕੱਲੂ ਕੋਲੋਂ, ਅਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਇਮਰਾਨ ਭਾਈ ਜੱਟ ਕੋਲ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਸਤਿਆਣਾ 90 ਚੱਕ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚਲਾ ਗਿਆ ਫੈਸਲਾਬਾਦ, ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾ ਇੱਥੇ ਉਸਤਾਦ ਜ਼ਹੀਰ ਕੋਲ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਟੂਨਿੰਗ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਬਾਈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਖੇਡਦੇ ਸੀ, ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਦੇ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਵੇਂ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦੇ ਸੀ? ਬਾਈ ਐਵੇਂ ਸੀ ਨਾ, ਕੰਮ 'ਤੇ ਜਾਣਾ 7 ਵਜੇ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ 5 ਵਜੇ 4 ਵਜੇ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ 'ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਅਤੇ 6 ਵਜੇ ਉੱਥੋਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਤੋਂ ਵਾਪਸੀ ਆਉਣਾ, ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਕੰਮ 'ਤੇ ਜਾਣਾ, ਉੱਥੇ ਦੁਪਹਿਰ ਦੀ 2 ਘੰਟੇ ਦੀ ਰੈਸਟ ਦਿੰਦੇ ਸੀ, ਮੈਂ 2 ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਘੰਟਾ ਰੈਸਟ ਕਰਨੀ, 1 ਘੰਟਾ ਮੈਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਾ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ ਪਹੁੰਚਣਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਬਸ ਤੰਗੀ ਬਹੁਤ ਭਾਅ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਤੰਗੀ ਹੋਈ। ਅੱਛਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਖਿਲਾੜੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੋਵੇ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਹੋਵੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਯਾਰ ਇਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮੇਰਾ ਆਈਡੀਅਲ ਹੈਗਾ? ਬਾਈ ਮੇਰਾ ਬੈਸਟ ਯਾਰ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਹੀ ਆ, ਵੀਰ ਵੀ ਆ ਵੱਡਾ, ਸ਼ੌਕਤ ਸੱਪਾਂ ਵਾਲਾ ਵਾ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਸਭ ਕੁਛ ਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ, ਆਰਮੀ ਟੀਮ 'ਚ ਵੀ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਆ, ਬਾਕੀ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਵੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਫੇਵਰੇਟ ਪਲੇਅਰ ਵੀ ਸ਼ੌਕਤ ਸੱਪਾਂ ਵਾਲਾ ਹੀ ਆ ਜੀ।
अच्छा यह दसो बई कि जो तुम जित के माशाला पिंड आए तो की रिएक्शन से पिंड वालों का वालदैन का किस तरह थोड़ा इस्तकबाल होया बई मैं जो अपने अड्डे च आया ना तो मैनू बहुत सपोर्ट की सारे पिंड वाले अड्डे च खड़े से ढोल ढूल लैके हार लैके उन्हें मैं हार हूर पा के ढोल नाल अड्डे चो कम से कम 2 किलोमीटर तक तोर के खड़िया पूरे अड्डे च तो बहुत उन्हें सपोर्ट की मैं पिंड गया फिर मेरा माँ प्यो मिले मैनू बहुत खुश हो सा नाम रोशन किया मुंडे ने हूँ। अच्छा माशाल्लाह तुम आर्मी वालों खेल रहे हो अगे नैक्सट थोड़ा की प्लैन है अगे पाकिस्तान की जी नैशनल टीम है उन्होंने रीप्रजेंट कर कोई प्लैन है भाजी? इंशाला मेहनत जारी है इंशाला मैं पाकिस्तान आर्मी वालों नैशनल खेडी आ हूँ इंशाला इंटरनेशनल भी मेहनत अपनी कर दिया वा इंशाला सोच अगह तक जान दी है इंशाला इंटरनेशनल बनाऊंगे जी। अच्छा लास्ट तो यह दसना कि तुम जो नौजवान कबड्डर हूँ आ रहे हैं काफ़ी लोग गेम करते हैं कबड्डी के हवाले न कोई उन्होंने खास पैगाम देना चाहोगे कोई कुलिया दसना चाहोगे कामयाबी वास्ते जिस तरह तुम माशाल्लाह हम कामयाब है हो अल्लाह ताला ने इज्जत दी है भाजी मैं इन्ना ही कहाँगा प्लेयरों जिन्हें भी प्लेयर नवे आ रहे हैं या प्लेयर जिन्हें खेड रहे हैं कि सियासत चो बाहर हो गए कबड्डी खेडो तो अपने माँ प्यो का नाम रोशन करो। नाजरीन हमारे साथ भाई मौजूद थे जो कि आर्मी की तरफ से कबड्डी खेल रहे हैं माशाल्लाह और बहुत ही मेहनती हैं। इन्होंने मेहनत करके शटरिंग का काम ये बता रहे कि शटरिंग का काम करता था और शाम को जाके मैं अपनी गेम करता था और इस तरह से इन्होंने इस मुश्किल हालात में इन्होंने माशाल्लाह ये कामयाबी हासिल की।